मिट्टी की दीवारों वाले घर के अंदर रवि अपनी कमोर बूही मां को खाट पर कांपते हुए देखता है। उनकी धीमी कराहें शांत कमरे में गूंज रही हैं। उसकी आंखें चिंता और गंभीर दृढ़ संकल्प का मिश्रण फटी हुई कमीज खींचते हुए आंतरिक उथल पुथल को दर्शाती हैं। बाहर मूसलाधार बारिश हो रही है और बिजली चमक रही है, जो रवि की आत्मा के भीतर चल रहे तूफान को दर्शाती है। रवि भीगा हुआ और हांफता हुआ एक अकेली हताश रोशनी से जगमगाते क्लिनिक की ओर लगातार बारिश में लड़खड़ाता हुआ जा रहा है। अंदर डॉक्टर रवि के कांपते हुए शरीर को देखते हैं। उसकी आवाज आंसुओं से भरी हुई है, क्योंकि वह अपनी मां की बीमारी और अपनी गरीबी कबूल करता है। अपनी पीड़ा के बावजूद रवि की आंखों में एक विद्रोही दृढ़ संकल्प था, जिसने अपनी सच्ची ईमानदारी और भक्ति से डॉक्टर को बहुत प्रभावित किया। सुबह की नरम रोशनी में रवि की मां एक कोमल मुस्कान के साथ चमक उठती है। उसकी आंखें खुशी और कृतज्ञता के आंसुओं से भरी हुई हैं। रवि उसके चेहरे पर गहरी राहत झलक रही थी। उसका हाथ पकड़ता है। एक गर्म मुस्कान उसके होंठों पर आती है। मां, गरीबी शरीर को थका सकती है, लेकिन यह मेरी आत्मा को कभी नहीं तोड़ पाएगी। वह उसे कसकर गले लगाती है। उनका अटूट प्यार पूरे घर में फैल रहा है।